तो गाइस आज हम लोग खेलने वाले सबसे सर्फस। को साइड में जाना है, फिर आगे जाना है, फिर साइड में फिर आगे, तो आगे जाना है, तो कूद के फिर साइड में जाना है, फिर कूदना है, फिर एक और बार कूदना है, फिर साइड में जाना है, फिर नीचे जाना है, फिर उसके बाद कूदना है, फिर यहाँ पे जाना है, यहाँ पे जाना है, फिर उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद यहाँ नीचे, उसके बाद यहाँ पे, फिर उसके बाद यहाँ, उसके बाद यहाँ तो ऐड आ गया था। तो आज के लिए बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।